और दोस्तों, जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। ये आपका कार्तिक पंडित फिर से आ गया नया वीडियो लेकर। और हम और हमारे टीम मेंबर विक्की फौजी भी साथ में हैं, जो हम लोग सियोड़ा सरकार जा रहे हैं। जो हमने आपको एक वीडियो में बताया था कि जो नागा महाराज बटुक भैरव जी मंदिर पर जो महान संतों में से एक हैं, जिन्होंने 18 वर्ष तपस्या की, तो हम लोग वहाँ जा रहे हैं, उनसे मिलेंगे, उनसे बात करेंगे। तो हमारे साथ बने रहिएगा। जय हिंद, जय श्री राम। हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, कमेंट करें, कमेंट करके जरूर बताएं। जय हिंद। दोस्तों, ये है सनक सनंदन सनातन सनत कुमार की पावन नगरी सियोड़ा नगर परिषद आपका हार्दिक अभिनंदन करती है। तो हम लोग सियोड़ा सरकार जाने वाले हैं और सियोड़ा सरकार रोड पर ही खड़े हुए हैं। ये आप बोर्ड देख सकते हैं। यहाँ से 1 किलोमीटर, 1 या 2 किलोमीटर बस है और हम लोग जा रहे हैं। आप लोग बने रहिएगा हमारे साथ। तो दोस्तों, अब हम लोग फल खरीद रहे हैं सरकार के लिए। तो दोस्तों, हमारे साथ ऐसे बने रहिएगा। और अब हम चलते हैं। जो आपको मैंने एक वीडियो में बताया था कि सियोड़ा सरकार बहुत ही डेंजरस संत है, तो हम मिलने के लिए जा रहे हैं। तो दोस्तों, ऐसे बने रहिएगा, हमारी वीडियो को शेयर करते रहें। जय हिंद, जय श्री राम, जय बटुकनाथ। जय हिंद दोस्तों, कैसे हो? पूरी यात्रा कवर कर ली है और हम लोग इस समय वन खंडेश्वरी में ही खड़े हुए हैं। हम और हमारे साथ कैमरामैन विक्की फौजी हैं। और हम लोगों को बड़ा ही डर लग रहा है कि जो संत श्री विस्मरानंद सरस्वती जी महाराज हैं, जो जूना खाड़ा के संत हैं, कोई साधारण संत नहीं हैं, बहुत ही तपस्याधारी संत हैं। और जिन्होंने बटुक भैरव जी मंदिर पर कम से कम 18 वर्ष तपस्या की, अष्टसिद्धियाँ जागृत की, वायु को प्राण वायु को ब्रह्मांड में चढ़ाने वाले ऐसे संत हैं, जिनके हम आपको दर्शन करवाएंगे। तो दोस्तों, हम उनके शिष्यों से और सरकार से मुलाकात करवाएंगे। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा। तो जय हिंद, चलते हैं। ये दोस्तों गेट है, ये हम लोगों ने खोला और ये देख सकते हैं पत्थरी इलाका है, पूरा पत्थर इलाका है यहाँ। दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, ये हमारी बाइक खड़ी हुई है। ये विक्की फौजी भी है, विक्की फौजी है, दोनों लोग आए हुए हैं। यात्रा सफल हुई, हम लोग खड़े हुए हैं। यहाँ पर हम लोगों को आने के लिए बहुत दिनों से सोचना पड़ रहा है कि बाबा के महाराज सरकार के दर्शन हो जाएं, लेकिन काफ़ी समय बाद उन्होंने आखिर खींच लिया हम लोगों को। और ये काफ़ी ही घनघोर जंगल है जो पत्थरों से पूरा ढका हुआ है। दोस्तों, बहुत ही अच्छा, बहुत ही रमणीक दृश्य है दोस्तों। और इस वीडियो को शेयर ज़रूर करें दोस्तों। ऐसे ही हम वीडियो आप लोगों के लिए लाते रहेंगे। और अब हम लोग चलते हैं सरकार के पास। सरकार शायद इस समय भजन कर रहे हैं। हमने उनके शिष्य से पूछा तो इस समय वो भजन कर रहे हैं। हम आपको पूरा यहाँ का व्यू दिखाएंगे। और नीचे नदी भी है, पुल टूटा हुआ है और पथरी इलाका है। तो दोस्तों, हम दिखाएंगे आपको। ऐसे ही हमारे साथ बने रहिएगा। दोस्तों, अब हम लोग चलते हैं सरकार के पास। सरकार इसमें भजन कर रहे हैं दोस्तों। बड़ा ही अंदर से डर लग रहा है और हमारे साथ ऐसे ही बने रहें। और इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा देखें, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। हमारे साथ कैमरामैन विक्की फौजी। और हम लोग चलते हैं और देखते हैं सरकार इस समय भजन कर रहे हैं। सरकार अभी उठी हुई नहीं है, हम लोग आवाज़ भी नहीं कर सकते हैं। और दोस्तों, ऐसे ही बने रहिए हमारे साथ। और ये सरकार की तपस्या है, यहाँ सरकार बात करते हैं, साधना भी करते हैं। ये देख सकते हैं दोस्तों आप लोग। ये दोस्तों जिला है सरकार का। यहाँ जो जा करके साधना करती है तब करते हैं दोस्तों, देख सकते हैं आप लोग। जब भी देख सकते हैं यहाँ। तो हमारे साथ बने रहिएगा। और हमारी जो हमारे मित्र भी हैं दोस्तों, अब वो संत बन गए हैं शुक्ला जी, उनसे हम आपको मुलाकात करवाते हैं। तो दोस्तों, हमारे साथ हैं संत नागा महाराज जी के परम शिष्य। और महाराज जी, आप अपना नाम बताइए। जी, हमारा नाम पंकजानंद सरस्वती है, हम जूना खाड़ी से हैं। तो दोस्तों, इनका नाम है पंकजानंद सरस्वती और ये हमारे बचपन के भी मित्र हैं। और अभी इन्होंने संन्यास धारण कर लिया, तो ये संत हैं। तो दोस्तों, और दूसरी बात, ये जहाँ हम लोग बैठे हुए हैं, ये वनखंडेश्वर मंदिर है सनकुआ सियोड़ा सरकार में। तो दोस्तों, यहाँ का भी बहुत ही अच्छा है। हम लोग आए हुए हैं नगर रामपुरा से, हम और हमारी टीम मेंबर विक्की फौजी। और
ऐसे हमारी वीडियो को एंड तक देखें। और अभी सरकार जो संत श्री विस्मरानंद सरस्वती जी महाराज जी हैं वो अभी इस समय साधना में बैठे हुए हैं। हम लोग उनका वेट कर रहे हैं। हम आपको आगे का भी व्यू यहाँ का दिखाते हैं, यहाँ कैसा नज़ारा है। हमारे साथ बने रहिएगा, हमारी वीडियो को एंड तक देखें। हमारे साथ हैं परम पूज्य श्री विस्मरानंद सरस्वती जी के महाराज जी के शिष्य, और ये हमें बताएंगे यहाँ कौन से मंदिर है, यहाँ कितनी प्रसिद्धता है। और हमारे साथ हैं श्री पंकजानंद सरस्वती जी महाराज। तो महाराज जी ये कौन भगवान का मंदिर है? बलखंडेश्वर। ये बलखंडेश्वर दोस्तों मंदिर है जो कि सूड़ा में प्रसिद्ध है, बलखंडेश्वर मंदिर। तो दोस्तों अभी आराम से हम लोग बात कर रहे हैं क्योंकि सरकार अभी साधना कर रहे हैं। यहाँ ऐसा है कि साल में एक बार सूर्य भगवान आते हैं जल चढ़ाने। मतलब पंकजानंद जी का कहना है कि सूर्य भगवान आते हैं। बोलिए शंकर भगवान की जय। आपको एक वीडियो बताया था, तो हमारे वीडियो में कॉपीराइट क्लेम आ जाने के कारण तो हमारी वॉइस चली गई थी। तो आज हम और मेरे टीम मेंबर विक्की फौजी भी साथ में हैं। तो दोस्तों हम इस समय सूड़ा में बलखंडेश्वर मंदिर पर सनपुआ पर हैं और हमारे साथ उनके परम शिष्य पंकजानंद सरस्वती जी भी है। और ये पूरा दोस्तों ये शंकर भगवान का पूरी पर ये तामे की जड़ी हुई है। दोस्तों ये अद्भुत ऐसी आपको पता है कि आपका ये यूट्यूब टीवी ऐसी वीडियो लाता है। और दोस्तों कोई जहाँ बैठे हुए हैं जो सरकार है हमसे मुलाकात कर रहे हैं, कोई साधारण संत नहीं है जिन्होंने 18 वर्ष तपस्या की, जिन्होंने गायत्री को प्रसन्न किया, जिन्होंने गायत्री का जाप किया, गायत्री को प्रसन्न करके अष्ट सिद्धियां प्राप्त की। दोस्तों कोई साधारण संत नहीं है, नागा संत है जो कि आपने कुंभों में देखा होगा। जूना अखाड़े के संत शिरोमणि श्री विस्मरानंद सरस्वती जी महाराज और जो बट भैरव जी महाराज से जो भक्त जुड़े हुए हैं और इस वीडियो को देख रहे हैं वो जानते हैं क्योंकि उन्होंने वहां पर 18 वर्ष रहकर वहां तपस्या की। जब पुलिस और डकैतों का क्षेत्र था, डकैतों का समय था, तब सरकार वहां से साधना करके यहाँ, क्योंकि वहां बड़े भैरव जी मंदिर पर प्रतिदिन डकैत और पुलिस की भीड़ पड़ने के कारण वहां कई प्रकार से दिक्कतों का सामना करना पड़ता था, साधना में उनकी भंग होता था। तो साधना में उनकी दिक्कत होती थी। तो दोस्तों यहाँ भी शांति है और काफ़ी ऊंचाई पर ये मंदिर है। हमारे साथ पंकजानंद सरस्वती जी महाराज हैं और जो संत हैं श्री नागा महाराज जी हैं। तो पंकजानंद जी वो कोई साधारण संत नहीं है, बहुत उच्च कोटि के संत हैं दोस्तों।
दोस्तों, आप लोगों ने संत भगवान को देखा, तो हम लोग अब जा रहे हैं और अब हम आपको नदी का व्यू दिखाएंगे, तो हमारे साथ बने रहिए। अब हम लोग चलते हैं और दोस्तों ये देख सकते हैं सिरोड़ा में मनखंडेश्वर मंदिर के पास ये गौमुख नदी बह रही है। दोस्तों यहाँ लोग आनंदपूर्वक नहाते हैं और नहाकर आनंद लेते हैं। दोस्तों देख सकते हैं आप लोग, वीडियो दिखाई दे रही होगी आपको। ये 200 फुट टूटा हुआ है सामने, ये देख सकते हैं आप लोग। और ये सामने किला है सिरोड़ा का।